तो देखिए फ्रेंड्स, आज मैंने आपको यहाँ पे एक ईयरबड को रिपेयर करके दिखाया है इसमें 100% प्रूफ के साथ। अभी देखिए यहाँ पे मैं इसको टेस्ट करके आपको दिखा रहा हूँ। इसकी जो प्रॉब्लम है फ्रेंड्स वो साउंड प्रॉब्लम है। तो देख सकते हैं अभी मैंने आपको यहाँ पे बिल्कुल सही करके दिखाया। हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको देखिए एक ईयरबड्स को रिपेयर करके दिखाऊंगा फ्रेंड्स। इसकी जो ये मेरी एक सब्सक्राइबर की है फ्रेंड्स, उसने मुझे दी है, उसने बोला इसको रिपेयर कर दीजिए, तो मैंने ठीक है चलो रिपेयर कर देता हूँ। और मैंने सोचा क्यों ना आप सभी को मैं इसको दिखा दूं इसको कैसे रिपेयर किया जाता। ये फ्रेंड इसके अंदर साउंड प्रॉब्लम है, इसमें साउंड नहीं मतलब बज रहा, इसका जो साउंड है वो खराब हो गया है या पता नहीं क्या है, मतलब खोल के देखना पड़ेगा इसके अंदर क्या है। तो सबसे पहले फ्रेंड जो साउंड प्रॉब्लम आती है ना, तो उसकी दो वजह होती हैं। पहला या तो ईयरबड का वो साउंड खराब हो गया होगा, या दूसरा है या तो उसकी वायर शॉर्ट हो गई होगी या टूट गई होगी फ्रेंड्स। यही दो कारण होते हैं जिसकी वजह से इसका जो साउंड है वो बचता नहीं है। तो अभी मैं इसको खोल के दिखाऊंगा, तो पहले मैं इसको टेस्ट करके आपको दिखा देता हूँ। आप सोचोगे सही में भी आपको मैंने टेस्ट चला के दिखा दिया, तो देखिए अभी बिल्कुल नहीं बज रही, देख सकते हैं ना, अभी बिल्कुल भी नहीं बज रही है। ये देखिए फुल आवाज को भी कर लिया, फिर भी ये नहीं बज रही। अब मैं आपको इसको दिखाता हूँ खोल के क्या है फंडा। और फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, और चैनल पे नया आए तो सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, अब यहाँ पे ये देखिए सबसे पहले इसको खोलना है। ये फ्रेंड्स आप अपने हाथों से खोल सकते हैं, थोड़ा सा इसमें जोर लगाने खुल जाएगी। तो देखिए मैंने इसको खोल लिया। अब इसके बाद देख सकते हैं इसका ब्लू वायर है वो टूटा हुआ है, इसीलिए जो ये है बज नहीं रही है, जो इसकी साउंड प्रॉब्लम है वो हो नहीं रही है मतलब सही। तो अब इसको पूरा खोलना पड़ेगा। तो अब इसको पीछे की साइड से भी खोलना होगा। तो पीछे की साइड बिल्कुल हल्के से आपको नेल अगर हो तो ठीक है, नहीं तो चाकू की मदद से बिल्कुल हल्के हाथों से इसको पीछे से भी आपको खोलना है। जैसे मैं यहाँ पे बिल्कुल आपको दिखा रहा हूँ फ्रेंड्स, आराम से खोलना क्योंकि इसके बहुत पतले वायर होते हैं फ्रेंड्स ईयरबड्स के, हाल टूट जाएंगे अगर आपने थोड़ा सा भी यहाँ वहाँ कर दिया तो। और नहीं तो इसका जो प्लास्टिक का ये मतलब पूरा बॉडी है ना, ये भी खराब हो सकती है अगर बिल्कुल आपने अगर थोड़ा भी तेज हाथ से कर दिया। तो बिल्कुल हल्के हाथों से करना और आराम से हो जाएगा। ये देखिए मैं आपके सामने जैसे कर रहा हूँ सेम आपको इसी तरीके से करना अगर आपकी ईयरबड खराब है तो। यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड, इसमें फ्रेंड्स मैंने आपको इसकी पूरी साउंड प्रॉब्लम की इसमें वीडियो बनाई है पूरी, मतलब इसमें आप किसी भी ईयरबड का साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। फ्रेंड्स ईयरबड्स के अंदर 0.1% एक प्रॉब्लम और आती है कि पता चले उसके मतलब पीसीबी बोर्ड में ही साउंड प्रॉब्लम आ गई है, मतलब पीसीबी बोर्ड में कोई शॉर्ट हो गई वायर। वो बहुत कम चांस होता है, बस इसके दो ही चांस होते हैं जो मैंने आपको शुरू में बताए थे। या तो वायर मतलब या तो साउंड खराब हो जाएगा या आपकी कोई वायर शॉर्ट हो जाएगी साउंड की, इस वजह से साउंड नहीं बचता है, बस पानी आने में जाने की वजह से। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, अभी मैंने आपको यहाँ पे दिखाया इसका जो वायर था वो टूटा था। अब मैं आपको इसको दिखाता हूँ क्या है क्या नहीं है। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स 3 वायर जुड़े हैं बट एक वायर नहीं जुड़ा है। अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ चाकू की मदद से। देखिए यहाँ पे उस ब्लू वायर को यहाँ पे जोड़ना है था साउंड की जगह पे। तो अभी मैं यहाँ पे जोड़ता हूँ फ्रेंड्स। इसके लिए आपको देखिए पतला वाला सोल्डरिंग आयरन लेना होगा, जो मैंने मेरे पास था। अगर आपके पास नहीं है तो आप किसी भी मोबाइल शॉप पे जाके इसको ठीक करवा सकते हैं। वैसे मोबाइल शॉप वाले बहुत कम ही है जो ईयरबड्स को रिपेयर करते हैं, सब मना कर देते क्योंकि ये थोड़ा वैसा काम है बहुत छोटा सा, इसमें टाइम भी बहुत लगता है, इस वजह से सब मना कर देते। तो इस सोल्डरिंग आयरन आपको लोकल मार्केट में मात्र 50 रुपए का शायद मिल जाएगा, 50-60 रुपए का मुझे मिलाता ही है, मैं लेके आया था। तो ये आपको मिल जाएगा पतला वाला, और आप इसमें बड़े आराम से आप इसको लगा सकते हैं इसमें सोल्डरिंग। बस आपके हाथ फ्रेंड्स थोड़ी वर्क करनी चाहिए, मतलब आप सोल्डरिंग करते रहे हो तो ये आप इसमें पतली सोल्डरिंग कर पाओगे, नहीं तो पतली सोल्डरिंग करने पर आप दूसरे कंपोनेंट्स को भी निकाल लोगे। इसलिए बिल्कुल आराम से ही आपको करना होगा। देखिए मैं बिल्कुल आराम से यहाँ पे कर रहा हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हो गई है। और फ्रेंड्स आप लोग वीडियो कहाँ से देख रहे हैं आप मुझे जरूर कमेंट करके बताना है, मेरी वीडियो कहाँ कहाँ तक पहुंच रही है। अगर आपको फ्रेंड्स अगर आप बता दोगे तो ठीक रहेगा। और फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो एक लाइक जरूर कर देना। ये देखिए फ्रेंड्स अब मैं इसके अंदर फिट कर रहा हूँ। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स ये उल्टी फिट हो गई है, इसके जो मतलब चार्जिंग पॉइंट है वो ऊपर आ गए। तो मैं इसको फिर से सीधा कर देता हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स ये यहाँ पे बिल्कुल सही चली गई। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे भी चार्जिंग पॉइंट आ गए हैं, देख सकते हैं आप लोग। अब इसका जो फ्रेंड्स इसका ऊपर का ढक्कन है उससे पहले पीछे का ढक्कन आपको लगाना होगा, ये साउंड वाला। ये देखिए इसकी बैटरी है, बैटरी को अंदर फिक्स कर देना। ये देखिए फ्रेंड्स हो गया। अब इसके बाद इसको भी लगाना है, ये उल्टा था अब ये सीधा हो गया। ये देखिए फ्रेंड्स ये लग गई है। अब इसके बाद फ्रेंड्स आपको इसका जो आगे का ढक्कन है इसको लगा देना है। ये वैसे मुझे पता है 100% रिपेयर हो चुकी है। अगर अब इसमें नहीं हुआ ना रिपेयर तो या तो उसका साउंड खराब है, मैं उसको भी चेक कर लूंगा, बट मुझे लग रहा है 100% सही हो चुकी है। ये देखिए अभी ये कनेक्ट मेरे उसी टैबलेट से थी फ्रेंड्स जो मैंने पहले आपको दिखाया था, इसको चेक करा के। तो ये देखिए फ्रेंड्स अब मैं आपको यहाँ पे टेस्टिंग करा के दिखाता हूँ इसकी। तो यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स पूरा इसी से पहले से कनेक्ट है। मैं इसमें सीधा आपको बजा के दिखाता हूँ। ये देखिए पहले आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। ये देखिए बुलेट 121 दिख रहा, ये इसी का मतलब वो है कोड नेम। तो अभी देखिए पूरी कनेक्ट है। अब देखिए यहाँ पे अब इसकी टेस्टिंग सुनाता हूँ आपको।
तो देखिए फ्रेंड्स, ये बिल्कुल अच्छे से वर्क करने लगी है। जैसे इसको वर्क करना था बिल्कुल 100% उसी तरीके से वर्क कर रही है। अगर फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद आ रही है तो एक लाइक कर देना और चैनल पे नया है तो सब्सक्राइब कर दें। आपकी ईयरबड्स में भी कोई प्रॉब्लम है फ्रेंड्स तो आप मुझे जरूर कमेंट कर देना। आगे वाली वीडियो में मैं आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व कराऊंगा इसमें। तो यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड, ये बिल्कुल 100% रिपेयर हो चुकी है। अब इसमें कोई भी क्यूरी नहीं है। जो मेरे सब्सक्राइबर की थी मैं उसको ये लौटा दूंगा। उससे मैं फ्रेंड्स ये कभी मैं किसी भी अपने सब्सक्राइबर से कभी चार्ज नहीं करता हूँ। रुपए वपे वाली कोई बात नहीं होती है। मैं सिर्फ मैंने सोचा उसकी वजह से किसी दूसरा का भी सही रहेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, धन्यवाद।